टेक्निकल फॉल्ट होगा अभी ट्रैक्टर के अंदर, क्या हुआ है? ये प्लेट गई लाख इंजन नू ना बोल रहे आप कल्ट प्लेट में वासन बात है पिप्पा हो रहा है भीतर तो रोड़ा हो रहा है। काट लिया है नवार ने। काट लिया, वीडियो लंबी होगी। ट्रैक्टर फोल्ड हो गया है। काफी प्रॉब्लम है ट्रैक्टर में। काफी बड़ी प्रॉब्लम आई शायद ट्रैक्टर के अंदर।